नमस्कार, मैं हूं राजेश सोनी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम हल्ला बोल, जिसमें आज हम बात करेंगे हल्द्वानी की, जहां बारिश की वजह से लोगों का जीना दूभर हो गया है। लगातार हो रही बारिश ने प्रशासन की पोल खोल कर रख दी है, या यूं कहा जाए कि पानी के साथ प्रशासन के बड़े बड़े दावे भी बहते हुए नजर आ रहे हैं। पेश है इसी पर हमारी खास रिपोर्ट। तो भारी बारिश के चलते हल्द्वानी में हालात बिगड़ते जा रहे हैं। जहां पहाड़ों में आपदा ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है, तो वहीं मैदानी क्षेत्रों में भी नदी नालों ने कहर बरपाना शुरू कर दिया है, और जिसके चलते सरकार और प्रशासन के दावों की जो पोल है वो खुलती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि जिला प्रशासन बारिश के पहले से आपदा प्रबंधन के बड़े बड़े वादे कर रहा था, लेकिन उसके सारे वादे भी बारिश के साथ बहते हुए नजर आए। आलम यह है कि यहां पर ना तो आपदा से निपटने के साथ पर्याप्त इंतजाम है और ना ही रेस्क्यू के साधन, और तस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि किस तरह बारिश के कारण उफने नाले बड़े बड़े वाहनों को अपने साथ बहाकर ले जा रहे हैं। और यही नहीं, बल्कि एक बच्चा भी उफनती नदी में बह गया, जिसे अब तक ढूंढा नहीं जा सका है। उससे कार्य बाधित होगा और नेतृत्व के अभाव में कार्य अवश्य बाधित होता है। जैसे पिथौरागढ़ जिले में हमारी बीआरओ की रोड्स हैं, सीपीडब्ल्यूडी की रोड्स हैं, पीडब्ल्यूडी है, पीएमजीएसवाई है, एनएच डिवीजन है। उसमें एक पर्टिकुलर विभाग जो सेंट्रल गवर्नमेंट से गवर्नड होता है, उसके एक एक्सीएम एक बहुत लंबे समय से पिथौरागढ़ में अनुपस्थित थे। तो उसका संज्ञान लेके हमने सीनियर लेवल्स पे वहाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में बात करके उनको वापस बुला लिया है, और उसका निश्चित असर पड़ा है। एनडीआरएफ को ये अलर्ट कर दिया गया है। जहाँ जहाँ पर जब अलर्ट मौसम विभाग करता है, उसके अनुरूप वो 24 घंटे अलर्ट रहते हैं। इसके साथ साथ जो हमारे जिलाधिकारी हैं, उन जिलाधिकारियों के निवर्तन में 5-5 करोड़ की धनराशि रखी गई है। कहीं कोई व्यवधान हो, तत्काल प्रभाव से वो उस व्यवधान को दूर कर सकते हैं। और यही नहीं, उसके साथ साथ हमने अपने ग्राम पंचायत स्तर तक स्ट्रेंथन किया है रेस्क्यू ऑपरेशन को, ताकि हम आपदा आने पर रिस्पांस भी करें, आपदा आने पर रेस्क्यू भी करें और आपदा आने पर रिहेबिलिटेशन भी। तो देखा आपने किस तरह से हल्द्वानी में जो हालात हैं वो बिगड़ रहे हैं, और जिनको लेकर जो जिम्मेदार हैं किस तरह से बड़े बड़े दावे करते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। हाँ जी हाँ, और हमारे साथ संवाददाता राहुल उपाध्याय यहाँ पर जुड़ गए हैं। राहुल से हमारे साथ जुड़ गए हैं। राहुल, इस वक्त हम बात कर रहे हैं हल्द्वानी की, जहां पर हालात जो है बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं, जहां पहाड़ों में जो आपदा है उसने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। किस तरह की स्थिति वहां पर देखने को मिल रही है, क्या हाल वहां पर रहवासियों के हैं, हम आपसे जानना चाहेंगे। राहुल जी हाँ, जैसा कि बताना चाहूंगा, जो लगातार बरसात पहाड़ों में हो रही है, जिससे जो पानी की स्थिति है, जो नदियां हैं, जो नाले हैं, वो सभी यहाँ पर उफान पर है इस समय। और कहीं ना कहीं जो मार्ग रास्ते में पड़ते हैं या फिर जो सड़कें हैं, उनमें जो पानी तब्दील हो चुका है। जो भी मतलब सड़कों पे आ रहा है, उसे कहीं ना कहीं पानी अपनी ओर बहाता हुआ ले जा रहा है। इसी को लेकर के यहाँ पर कई ऐसे हादसे हो चुके हैं जहाँ बसें बह गई और कई कारें, ऑटो बह गए और एक बच्चा भी बह गया। इस तरह के बहुत सारे हादसे हो रहे हैं, जो कहीं ना कहीं आपदा का क्षेत्र है, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बिल्कुल राहुल, जिस तरह से देखा जाए, यदि हम बात करते हैं प्रशासन की, तो प्रशासन लगातार बड़े बड़े दावे करता है, बड़े बड़े वादे करता है। उसके बावजूद भी इससे पहले भी ये हालात और ये तस्वीरें बनती रही हैं, और यदि हम बात करते हैं बारिश में, तो ये स्थितियां लगातार सामने आती ही हैं। लेकिन एक बार फिर यही तस्वीरें दोबारा सामने आ रही, जो प्रशासन के बड़े बड़े दावे हैं उनकी यहाँ पर पोल खुलती हुई नजर आ रही, वो भी पानी के साथ यहाँ पर उनके जो दावे और वादे हैं वो भी बहते हुए नजर आ रहे हैं। आखिर क्यों नहीं चेतता प्रशासन इस पूरे मामले, क्यों गंभीरता नहीं दिखा पा रहा है? जी बिल्कुल सही कहा आपने। जो लगातार जो प्रशासन है, या चाहे वो जो सरकारें हैं, वो कहीं ना कहीं जो लाख दावे करते हो कि हाँ हम आपदा से निपटने के लिए बिल्कुल तैयार है, या फिर इस तरीके की जो भी परेशानी होगी उससे निपटने के लिए सरकार और प्रशासन लगातार दावे करता है कि हम तैयार है। लेकिन जहाँ देखा जाता है कि जहाँ आपदा और जो बरसात शुरू होती है, वहाँ पर कहीं ना कहीं प्रशासन हो या सरकारें हो, फेल नजर आती है। इसका खास तौर पर ये जो है, जो उदाहरण है वो सामने
सभी को दिख रहा है, क्योंकि जी। जो फुटेज है, जो वीडियो है, उसमें कहीं ना कहीं सरकार और प्रशासन के दावे फेल नजर होते हुए आ रहे हैं। जी बिल्कुल, हम तस्वीरों के माध्यम से देख भी रहे हैं और लोगों को दिखा भी रहे हैं राहुल, किस तरह से प्रशासन जो है और उसके जो दावे हैं जो नाकाम होते हुए यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। लेकिन क्या वजह है इनके पीछे? क्या प्रशासन के पास संसाधनों की कमी है जिसके चलते इन व्यवस्थाओं को जल्द से जल्द दुरुस्त नहीं करवाया जा पा रहा है? क्या कारण है? यदि आपकी बात हुई हो तो क्या किस तरह की यहाँ पे जो खामियां हैं वो निकल कर सामने आ रही हैं? देखिए, जिस तरह सरकार के जो मुख्यमंत्री हो या मंत्री हो या जो भी इस लेवल पे जो भी बड़े अधिकारी जो जिले के हैं, वो सभी लोगों का यही बयान होता है कि हमारे पास सारे संसाधन है, चाहे वो आपदा हो या बाढ़ प्रभावित क्षेत्र हो, उनसे निपटने के लिए। लेकिन जब इस तरीके के रेस्क्यू हो या फिर इस तरीके की जो भी घटनाएं होती है, उस पर साफ तौर पर देखा जाता है कि इनके पास ना तो संसाधन होते हैं और न रात को सर्च ऑपरेशन करने के लिए इस तरीके के कोई भी संसाधन नहीं होते, जिस कारण से इनको जो रेस्क्यू है उसमें सफलता नहीं मिल पाती। ये साफ तौर पर देखा जाता है। जी बिल्कुल राहुल, जिस तरह से आप बता रहे हैं कि लगातार जब प्रशासन के जिम्मेदारों से जब बात की जाती है तो वो आश्वस्त करते हैं कि जल्द से जल्द व्यवस्थाओं को दुरुस्त हम करवाएंगे और हमारे पास जो सारे संसाधन हैं वो मौजूद हैं, उसके बावजूद भी जब इस तरह की स्थितियां सामने आती हैं, परिस्थितियों से जब इस तरह की तस्वीरें सामने आती हैं, तो फिर क्यों ये सब इनका जो कि निदान है वो नहीं करवाया जाता, इन खामियों को दूर नहीं करवाया जाता, या इस तरह के हालातों से निपटने के लिए जो संसाधन है उनका उपयोग फिर क्यों नहीं कर पाते हैं? ये एक बड़ा सवाल अपने आप में खड़ा होता है। लेकिन ये राहुल भाई, हम आपसे ये और जानना चाहेंगे, इस पूरे मामले को लेकर जिम्मेदारों से आपने बात की होगी, तो जिम्मेदारों का क्या कुछ कहना है? जी देखिए, इससे हमने प्रशासन से जहां बात करनी चाहिए तो प्रशासन जो भी अपना रटाया जो उनका जो जवाब होता है वही लगातार उनका जवाब मिलता रहता है कि हम लोग बिल्कुल अलर्ट थे और हम लोगों से अपील करते हैं। इस तरह के बयान प्रशासनिक अधिकारियों के और नेताओं के आते हैं कि लोग नदी नालों में न जाएं। लेकिन यह है कि जो जिम्मेदार पदों में बैठे हुए लोग हैं या जो अधिकारी है, वो कहीं ना कहीं अपनी जिम्मेदारी से मुंह मोड़ करके और साफ तौर पर सिर्फ और सिर्फ लोगों से अपील करते हुए नजर आते हैं। बिल्कुल, जहां तक अपील करने वाली बात आप कह रहे हैं, अपील तो करते हुए नजर आते हैं, लेकिन यदि बात की जाए कि मतलब बारिश के समय पर ये जो क्षेत्र होते हैं जहां पर स्थिति इस तरह की तस्वीरें लगातार बनती रहती हैं, तो क्या जिम्मेदारों के द्वारा किसी तरह की कोई मॉनिटरिंग नहीं की जाती, इन क्षेत्रों को चिन्हित नहीं किया जाता, या फिर यहाँ पर किसी तरह की कोई चेतावनी वगैरह ये भी लगा सकते हैं कि ताकि लोगों को यहाँ से हिदायत दी जाए कि यहाँ से ना निकलें या इस परिस्थिति से बच सकें? इतना तो प्रशासन कर ही सकता है। यहाँ साफ तौर पर देखा जाता है कि उत्तराखंड में जो आपदा है वो कोई नई नहीं है जी, या फिर ऐसा कोई वो नहीं है कि जो बहुत पहली बार ये घटनाएं हो रही है। लगातार कई वर्षों से और लगातार जो पिछले साल है उनसे आपदा से निपटने के लिए प्रशासन को पता है कि कहाँ कहाँ पर इस तरह के जो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है जहाँ आपदा इस तरीके की घटती रहती है घटनाएं, लेकिन उसके बावजूद भी ना तो इन जगहों पर प्रशासन कहीं पर दिखाई देता हुआ नजर आता है। लेकिन जहां दूसरी ओर बात करें, जब यहाँ हादसे हो जाते हैं उसके बाद कहीं ना कहीं प्रशासन लोगों से अपील करना शुरू कर देता है। भाई, मतलब कुल मिलाकर देखा जाए तो प्रशासन को इसी बात का इंतजार होता है कि कब वहां पर हादसा हो और कब हम वहां पर पहुंचे और अपील करना शुरू कर दें, लोगों को आश्वासन दें, संतावना दें। बस यही एक काम प्रशासन के पास बचा है। चलिए राहुल, फिलहाल हम जिम्मेदारों से इस मामले पर बात करने की कोशिश करेंगे, आप जुड़े रहिए हमारे साथ। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं हल्द्वानी की, जहां हालात आप खुद देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से कि किस तरह से जो हालात हैं यहाँ पर बिगड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, जहां पहाड़ों में आपदा ने लोगों का जो जीना है वो मुहाल कर दिया है और वहीं मैदानी क्षेत्रों में भी नदी नालों ने भी यहाँ पर किस तरह से कहर बरपाना शुरू कर दिया है, आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। और वहीं ठीक है, आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर जो नदी नालों ने जो कहर बरपाना यहाँ पर शुरू किया। वहीं यदि बात करें जिसके चलते सरकार और प्रशासन के जो बड़े बड़े दावे हैं, लगातार इस तरह के दावे प्रशासन द्वारा, सरकार द्वारा किए जाते हैं, लेकिन इस तरह की जब तस्वीरें सामने आती हैं इससे साफ ये जाहिर होता है कि जो उनके दावे हैं वो भी पानी की तरह बहते हुए यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। और एक बात और यहाँ पर देखने वाली ये होती है कि इस आपदा से निपटने के साथ क्या इस तरह के कई सवाल खड़े होते हैं कि क्या इस आपदा से निपटने के लिए ऐसा प्रशासन के पास पर्याप्त इंतज़ाम नहीं है, क्या किसी तरह की संसाधनों की कमी है। और जिस तरह से ये तस्वीरें सामने आती हैं कि हालात ऐसे बनते हैं, ना ही यहाँ पर रेस्क्यू के कोई साधन दिखाई दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं ये तस्वीरें यहाँ पर बयां कर रही हैं कि किस तरह बारिश के कारण
उफने नाले बड़े बड़े वाहनों को भी अपने साथ बहा कर ले जा रहे हैं। यही नहीं बल्कि एक बच्चा भी इस उफनती नदी में बह चुका है, लेकिन जिसका अब तक कोई पता नहीं चल सका और जो प्रशासन है उसको ढूंढने में भी नाकाम साबित हुआ है। तो तस्वीरें हम आपको हल्द्वानी की बता रहे हैं, जहां आपदा के साथ किस तरह से जो प्रबंधन है वो भी मजबूर यहां पर नजर आ रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से जगह जगह जल प्रलय का जो कोहराम है वो साफ तौर पर तस्वीर में देखा जा सकता है। यहां पर यदि हम हल्द्वानी की बात करते हैं तो बारिश के कारण यहां पर यहां के लोगों का जो जीना है वो दूभर हो चुका है। यदि देखा जाए तो जो बड़े बड़े जो वाहन हैं और वो वाहन भी यहाँ से इस पानी के बहाव में बह जाते हैं, लापता हो जाते हैं। और वहीं रेस्क्यू और आपदा प्रबंधन में प्रशासन जो है पूरी तरह से नाकाम साबित हो रहा है। और वही ऐसे में सवाल यही खड़ा होता है कि बारिश के पहले प्रशासन द्वारा हर बार ऐसी तस्वीरें देखने को मिलती, हर बार प्रशासन के द्वारा बड़े बड़े दावे तो किए जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं प्रशासन के जो दावे हैं वो पानी के बहाव के साथ बहते हुए नजर आ रहे हैं। इस वक्त हम बात कर रहे हैं जहां भारी बारिश के चलते हल्द्वानी में हालात बिगड़ते जा रहे हैं, जहां पहाड़ों में आपदा ने लोगों का जो जीना है वो मुहाल कर दिया है और वहीं मैदानी क्षेत्रों में भी नदी नालों पर कहर बरपाना शुरू कर दिया है। इसके चलते सरकार और प्रशासन के दावों की जो पोल है यहाँ पर खुल गई है। और आपको बता दें कि जिला प्रशासन बारिश के पहले से आपदा प्रबंधन के बड़े बड़े वादे कर रहा था, लेकिन उसके सारे वादे भी बारिश के साथ बह गए। आलम यह है कि यहाँ पर ना तो आपदा से निपटने के साथ पर्याप्त इंतजाम है और ना ही रेस्क्यू के साधन। तस्वीरों में साफ देखा जा सकता है कि किस तरह बारिश के कारण उफने नाले बड़े बड़े वाहनों को अपने साथ बहाकर ले जा रहे हैं। और यही नहीं बल्कि एक बच्चा भी उफनती नदी में बह गया है, जिसे अब तक ढूंढा नहीं जा सका। हमारे साथ हमारे सहयोगी राहुल सिंह एक बार फिर से जुड़ गए हैं। राहुल, इस पूरे मामले को लेकर जब हमने जिम्मेदारों से बात करने की कोशिश की तो कुछ जिम्मेदारों ने तो हमारा फ़ोन ही नहीं उठाया, लेकिन अगर किसी ने उठाया भी तो सवाल सुनते ही जो फ़ोन है वो डिस्कनेक्ट कर दिया, उसको काट दिया। इससे ये अंदाज़ा तो लगाया जा सकता है कि हमारे तमाम सवालों का जो जवाब है वो प्रशासन के किसी जिम्मेदार के पास नहीं है। राहुल जी हाँ, साफ तौर पर यही देखा जाता है, जो जिम्मेदार पद पर बैठे हुए चाहे वो अधिकारी हो या सरकारों में बैठे हुए नेता हो, तो उनका साफ तौर पर यही जो जवाब होता है, जो रटा है, जो उनका जवाब होता है वही एक मात्र होता है। इसके अलावा जो अगर वो जिम्मेदारी की बात करी जाए तो वो जिम्मेदारी कहीं नजर नहीं आती, चाहे वो आपदा के क्षेत्र में हो या और किसी क्षेत्र में देखी जाए तो। जी बिल्कुल राहुल, जिस तरह से देखा जाए तो इससे यही साफ होता है कि जिम्मेदारी तो कहीं दिखाई नहीं दे रही, लेकिन फिर भी हमारी तरफ से ये प्रयास किया गया है। अब देखने वाली बात ये होगी, शायद हो सकता है कि सवाल सुनने के बाद कहीं ना कहीं जिम्मेदारों के कानों में जू रहेंगे और कुछ प्रयास यहाँ की व्यवस्थाओं को दुरुस्त करवाने के लिए किए जाएं। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया राहुल हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारियां हमारे साथ साझा करने के लिए। तो हल्ला बोल में आज हमने बात की हल्द्वानी की, जहां बारिश के समय में जो हालात है वो बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं, जहां पहाड़ों से आपदा में लोगों का जो जीना है वो मुहाल कर दिया है। मैदानी क्षेत्रों में भी नदी नालों ने कहर बरपाना शुरू कर दिया है। कुल मिलाकर देखा जाए तो जहां स्थिति है बद से बदतर है, वहीं जो प्रशासन जो कि बारिश से पहले बड़े बड़े दावे करता है और उस प्रशासन के जो दावे हैं उनकी पोल यहाँ पर साफ तौर पर खुलती हुई नजर आ रही है। इस पूरे मामले को लेकर जब हमने जिम्मेदारों से बात करने की कोशिश की तो किसी ने हमारा फोन नहीं उठाया, और यदि किसी ने फोन उठाया भी तो हमारा सवाल सुनकर उन्होंने फोन काट दिया। इससे साफ जाहिर है कि प्रशासन के पास हमारे सवाल का जवाब नहीं है। लेकिन हल्ला बोल में हम लगातार न्यूज़ वर्ल्ड इस तरह के मामलों को उठाता रहा है, लेकिन अब देखने वाली बात ये होगी आखिर कब इस पूरे मामले को अमली जामा पहनाया जाता है। तो आज के हल्ला बोल में फिलहाल इतना ही, और आगे की खबरों के लिए लगातार बने रहिए न्यूज़ वर्ल्ड के साथ।